हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं टेक्निकल सागर यूट्यूब चैनल और आज हम बात करेंगे एक प्रॉब्लम की, छोटी सी प्रॉब्लम जो बहुत सारे मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके साथ आ रही है। वो कहते हैं कि उनका जो सीपीयू है, उनका जो कंप्यूटर है, पूरा जो सिस्टम आप बोलते हैं उसे, वो बहुत आवाज़ कर रहा है। वो फ़ैन बहुत तेज़ चल रहा है और काफ़ी साउंड आ रही है उसमें से। और कंप्यूटर चलाते वक्त उनके सर में दर्द हो जाता है, इतना तेज़ फ़ैन चलता है, उसकी आवाज़ इतनी आती है। तो वो पूछते हैं इसके पीछे कारण क्या है, क्यों फ़ैन इतना तेज़ चल रहा है। हमने उसकी स्पीड नहीं बढ़ाई, हमने कुछ नहीं किया, सेटिंग्स छेड़ी नहीं। क्या हो रहा है? तो इसके पीछे बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, लेकिन आज एक कॉमन रीज़न मैं आपको बताऊंगा क्यों हो रहा है ये इसलिए हो रहा है क्योंकि आपके जो कैबिनेट के अंदर, कंप्यूटर के अंदर डस्ट आ गई है, धूल इकट्ठा हो गई है। इसीलिए वो इतना चिल्ला रहा है, आपका फ़ैन इतना ज़ोर से चल रहा है। क्योंकि क्या होता है कि जो चिप होती है, चिपसेट जो होती है, उसके ऊपर कूलिंग सिंक होती है। उसमें पेस्ट लगा होता है, थर्मल पेस्ट, फिर सिंक लगी होती है, उसके ऊपर फ़ैन लगा होता है। तो उस फ़ैन का काम ये होता है कि वो प्रोसेसर को ठंडा करे, क्योंकि प्रोसेसर में बहुत ज़्यादा कंप्यूटिंग होती है। जितनी भी सारे आपको पता है, जितनी भी प्रोसेसिंग होती है आपके कंप्यूटर में, वो सब सीपीयू में होती है। एक छोटी सी चिप होती है। तो जब वो इतना काम करती है तो गर्म हो जाती है। उसको ठंडा करने के लिए उसके ऊपर एक फ़ैन लगा होता है। तो जितनी ज़्यादा वो गर्म होती है, उतना ज़्यादा वो फ़ैन उसको तेज़ ठंडा करता है। ये ऑटोमेटिक एक मैकेनिज़्म होता है आपके कंप्यूटर के अंदर। अब डस्ट आने से क्या होता है, आपकी सीपीयू के ऊपर डस्ट आ जाती है। फ़ैन के और सीपीयू के बीच में डस्ट आ जाती है, जिससे फ़ैन की जो हवा है वो आपके सीपीयू तक पहुंच नहीं पाती, चिप तक पहुंच नहीं पाती, जिसके कारण आपका सीपीयू गर्म होता जाता है और गर्म होता जाता है। ज़्यादा गर्म हो जाने के कारण फ़ैन को ये सिग्नल मिलता है कि आपका प्रोसेसर, आपका सीपीयू बहुत गर्म हो रहा है, तो फ़ैन की स्पीड बढ़ जाती है और बढ़ जाती है। लेकिन वो हवा तो सीपीयू तक पहुंच नहीं रही, क्योंकि डस्ट आ चुकी है। इसलिए फ़ैन दौड़ता जाता है और सीपीयू गर्म होता जाता है, जिसके कारण आपका जो कंप्यूटर है वो स्लो भी होने लगता है, हैंग भी होने लगता है, और उसकी फ़ैन की स्पीड हमेशा तेज़ रहती है। आपने नोटिस किया होगा, जितने भी पुराने कंप्यूटर होते हैं जो कई सालों से नहीं खुले और साफ़ नहीं हुए, वो उनको आप ऑन करेंगे तो फ़ैन बहुत तेज़ घूमता है, जैसे पूरा एग्जॉस्ट फ़ैन चल रहा हो। तो इसके पीछे यही कारण है कि उसमें डस्ट आती है। आप अगर खोलना जानते हैं कैबिनेट को, तो खोल कर एक नॉर्मल से सॉफ्ट से ब्रश से आप साफ़ कर सकते हैं उसको। या तो आप अगर आप नहीं कर सकते तो रिस्क ना लें, क्योंकि बहुत छोटे छोटे कंपोनेंट होते हैं। हो सकता है आप तोड़ दें और आपका कंप्यूटर आगे कभी ऑन ही ना हो। तो किसी रिपेयर शॉप में जाएं, उसको बोलें मैकेनिक को कि आप इसको साफ़ कर दें, इसमें डस्ट आ गई है। वो उसको आसानी से पूरा वैक्यूम क्लीनर से, ब्रश से साफ़ करके आपको दे देगा। आप अपने कंप्यूटर को ऑन कीजिए, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करेगा, आपका फ़ैन सही चलेगा, हैंग भी नहीं होगा। तो आई होप आपको इसके बारे में इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। अगर कोई क्वेश्चंस हैं आपके इससे रिलेटेड कि फ़ैन तेज़ क्यों घूमता है या आवाज़ क्यों करता है सीपीयू के गर्म होने पे, या कुछ भी अगर आपको समझ ना आया हो, कुछ भी पूछना चाहते हैं, तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, मैं उसके जवाब दे दूँगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी वीडियोज़ आपको आगे फ्यूचर में मिलती रहें। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगली वीडियो में। गुड बाय।